Hi, cough and that snoring nose. Eating feels like a task. But wait, I have got super delicious, soul warming rasam that will fix everything. So let's make super quick winter rasam. सबसे पहले हम टोमेटोज़ को अच्छे से धो के कट करेंगे एंड बिफोर ग्राइंडिंग इट उस पर जाएगा एक रेड चिली एंड सम गार्लिक्स एंड इसके बाद हम इसको अच्छे से ग्राइंड करेंगे लाइक प्योर पेस्ट करेंगे. वेरी क्विक तड़का और इस पे जाएगा लॉट्स ऑफ करी लीव्स बिकॉज हीरो इंग्रेडिएंट करी लीव्स एंड और लॉट्स ऑफ कोरिएंडर है एंड ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू ऐड अ हिंग. बाद हम प्यूरी को ऐड करेंगे. प्यूरी को एंड ऐड करने के बाद क्विक वाटर, क्योंकि वाटर कंसिस्टेंसी हम चेक करेंगे इसके रसम के हिसाब से होना चाहिए. उसके बाद जाएगा नमक एंड लिटिल बिट ऑफ अ चिली पाउडर एंड कोरिएंडर पाउडर. उसके बाद 5 मिनट्स अच्छे से बॉईल करिए. उसके बाद लास्टली हमारे जाएगा कोरिएंडर, लॉट्स ऑफ कोरिएंडर. और लो जी, गरम गरम रसम रेडी. एंजॉय विथ राइस as a light soup. Try this rasam and tell your taste buds to thank me later. See you in the next video. Bye bye.